ये क्या है? ये तो टट्टी है। चलिए शुरू करते हैं। सच बातें कितने लोग के पास प्रूफ था भाई? जितने भी लोग सब बात पे यकीन कर रहे थे, कुछ पता था क्या सीन है, क्या मैटर है? नहीं ना। हम मालूम है, तेरे बाप को मत सिखा, चल। सच बातें कड़वी है जैसे दवाई सर, चाहे कम पानी ज्यादा फैक्ट्स ऑन। वन साइड खड़ा गाने दिया मैंने काफी, अब गाली नहीं फैक्ट ज्यादा, दैट्स ऑल। हक दिया That's all. I just wanna say करे बेवजह टारगेट just for fame. भोसड़ी के अब तो सच बोल दे, भोसड़ी के। मारे जोक सोचे फनी बट दैट्स ऑल लेम। ये डिबेट करे भूले वहाँ रेप होता शेम। मैंने रेप वाली बात किया, दिखा नहीं वो एकता की बात किया बोलने का ब्रो। वीडियो को क्रॉप कर शो किए हो, बोले डिस किया पीएम मोदी को मैंने। वाह क्या सीन है, वाह क्या सीन है। डिस नहीं किया मेरा गाना सच्चाई, मेरे भाई का था मैटर परिवार नहीं। उंगली उठाई बिना जाने सच्चाई, मेरा भाई माँ बहन पे तो गया भी था नहीं। उस रात में भी साथ था हर बात की गवाही। गाली दिया भाई बोला लीगल फाइट, तूने गाली दिया बहन की प्रूफ मेरे पास सुबह होते स्टोरी सुअर की बाप पे क्यों आई? हेड देने वाले नहीं जानते, बिना प्रूफ बात तेरी मानते। वीडियो भी हाइप के चक्कर में करे पर्सनल अटैक कैसे जान दे। बाकी सारे जाने दे, गाने मेरे आने दे, बातें करे बाकी मेरे बारे यहाँ बहुत। गाली दिया गाने में, बाकी ये फंसाने में, जाने सारे सच झूठ माने सारे बहुत। मेरी गाली ऑफेंसिव लगी सबको, बिना जाने ही मसले की पड़ी सबको। यूट्यूब टिकटॉक नहीं बात सच्चाई की, औकात में रहो। की गलती है खुद की तो सही कर लो ना। मैं टिकटॉक वाला ना मैं यूट्यूबर, गाने में निकालूं मैं तो हूँ रैपर। कभी वीडियो बनाने से भी पहले जरा सोच लेता बात पे यकीन जो तू कर लिया। पर ऐसी बात पे यकीन करे बिना देखे प्रूफ, सच बात को बनाया बेटे तूने यहाँ झूठ। तेरी फटी पड़ी फाइट नहीं करना था भाई से, झूठ को फैलाया तूने, दैट्स ऑल ट्रूथ। बाप को भेज, तेरे बस की बात नहीं। ताया भूत में बनाया गया उड़ता तीर, तेरे साइड से जो आया गया बाप पे। धीरे धीरे करते पर्सनल अटैक, परिवार और धर्मों पे हिट करे टारगेट। मार्केट बंद हुआ है। हक दिया। अब तक तो मुझे लगा सिर्फ पाद रहा है, लेकिन ना भाई, हक दिया। वाला भाषण